100% फैब्रिक में जब ड्राई क्लीन होता है तो पेट्रोल से होता है, किसी भी चीज से कर देते हैं, पानी से भी कर देते हैं। लेकिन यहां पे जो ड्राई क्लीन होगा ना ही पानी से ना ही पेट्रोल से। अगर ड्राई क्लीन की बात करें तो आपका कलर भी ब्लीडिंग नहीं होगा, ना ही सिंकेज होगा। फैब्रिक एकदम जैसे डालोगे वैसे निकलेगा, जैसे पानी आरओ में आरओ फिल्टर कर देती है उसी प्रकार से ये मशीन काम करती है। अगर आप अपना बिजनेस कर रहे हैं ड्राई क्लीन का और एकदम यूनिक करना है तो यूनिक वाला मशीन लगाइए। ज्यादा महंगा नहीं, केवल 28 लाख का मशीन है और इस मशीन के थ्रू आप 28 करोड़ क्या पता नहीं कितना कमा लेंगे यार।